यार बटन दबा दे, उसे प्यार कर दे। अब हम दोस्त अब हम जीते हैं। ये कौन सा रेसिपी है? ये कौन सा है? बहुत स्पीड बजाती है हमारी। और मिस्टी बॉक्स भी मांगा और देखते हैं मिस्टी बॉक्स में क्या होता है। बॉक्स आ जाओ बॉक्स, हम इसको खजाना कहते हैं। खजाना खजाना कौन खोलता हो? वैसे खचा खजाना कैसे होता है उसकी तरह। अब हम नहीं दोस्तों वीडियो अच्छी गई तो यार बटन दबा देना, उसे प्यार कर दे। अब हम जीते जीते ऑनलाइन दोस्तों, अब हम जीते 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 हम जीत अब हम जीत गए। हम कर दिखाए हमने। हम पीछे वाला बिंदु में मैं उसे कौन सा हूँ। ये स्पीड बढ़ जाए और ये बहुत पुलिस मख के हो जाए ना, पुलिस बेचारा नीचे पाते हो जाएगा ना। अब हम ऊपर है ना, अब नीचे आ गए। अब जाम देखो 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 पुलिस हमारे पीछे अच्छे निकल आए हैं। अच्छा हम कहाँ जाते हैं और वहाँ पे पुलिस आ जाता है। पुलिस सोचता है मैं भी उसकी तरह हो जाऊँ। अच्छा अब हम जीते ऐसे बच गए। हम अब हमने बड़ा जंप मार दिया ना। अब हम नीचे फिर ऊपर और फिर नीचे। हम नीचे की तरफ हैं। हम अब स्कोर कैसे करेंगे काम में बटन दबा से और ये निशान आ जाते हैं। कहाँ पे हम होते वाई होता है मेरा कस। अच्छा अब हम जीतिए ना, जीत जाए फिर ना, फिर हमें इनाम दोगे ना। अब हम ये कौन सा से पहले देखो कितनी स्पीड में गई। देखो 14 पस हो जाएगा। अब 14 पस में करूँगा, अब 25 करूँगा, अब 24 करूँगा ना। अब हम साइन को पाई ना। अब हमें टैंक के पास जाना है और टैंक नहीं मिस्टी बॉक्स हमने जीत लिया। वो जीते हम दोस्तों। कहाँ पे और क्या होता है इस ट्रेन के पास? ऐसे फिर ऐसे ये कैसा जादू है? ऐसे ये स्टार रहते हैं और ये बहुत स्पीड बजाते हैं। अच्छा मैं तुम्हें नहीं दिखा सकता स्टार का पावर। ये तो है दोस्तों, ये तो है। इस ट्रेन से नीचे गिर जाना था मुश्किल है। ऐसे खजाना दो इसे।